Welcome all. Our today's task is to solve numericals regarding Coulomb's law. Now, let us consider the question is two fixed point charges plus 4e and plus e are separated by a distance a. Where should the third point charge be placed for it to be in equilibrium? First, clearly understand the question. What is saying this? We have two positive charges, plus 4e and plus e, and the distance between the charges is a. Now we have to place a small charge or a test charge in between the two charges such that the new charge experiences a net zero force. Yani ek aisa charge hame place karna hai in dono charge ke beech mein ki in dono ke karan us charge pe force zero kaam kare. Now the figure is, we have a plus 4e charge and a plus e charge separated by a distance small a. Now we have to place a small charge q such that it experiences a net zero force. Now in order to solve the problem, we first consider that from plus 4e, we consider the distance to be x. ऐसा कोई मतलब नहीं कि यहां से यहां को ही हम x लेंगे, हम चाहे तो plus e से q को भी x ले सकते हैं. But we are considering that from plus 4e to q, the distance is x. So the distance between q and e is, a minus x. Because total length was a, now we are considered to be x. It is a minus x. ये हमारा a minus x रहेगा. Now इधर x और ये a minus x. अब हम Coulomb's law से ये जानते हैं क्या कि force on a charge due to other charge is, the formula is F is equal to 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square. Now अब अगर plus q charge पर निकालें या q charge पर निकालना है, इस plus 4e के कारण कितना force होगा, तो कैसे निकालेंगे? 4e के कारण कितना आएगा आपस? For 4e subscript में लिखें, यानी 1 by 4 pi epsilon naught. Here the q1 charge is plus 4e and q2 is nothing but q, and the distance between plus 4e and q is kitna x, so it is x square. Now similarly, for e charge, we have 1 by 4 pi epsilon naught e into q by a minus x whole square. How? क्योंकि हम जानते हैं force का formula होता है 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square. अगर इन दो charge को consider करते हैं, plus 4e and q को, तुम्हारा q1 है 4e and q2 is q, and the distance between q and 4e is x, so you have 1 by 4 pi epsilon naught 4e q by x square. And similarly for plus e charge, we have 1 by 4 pi epsilon naught e q by a minus x whole square. Now जैसे हमने कहा था, इस q charge पे इसको यहां जहां place करना, कहां पे? जहां पे ये equilibrium पे रहे. Equilibrium यानी इस q charge पे net force zero काम करना चाहिए, यानी कि ये जितना force इसको repel कर रहा होगा, उतना ही force से plus e भी इसको repel कर रहा होगा. प्लस 4e जिस फोर्स, जितना फोर्स से इसको रिपेल कर रहा होगा, उतना ही फोर्स से प्लस e भी इसको रिपेल करना चाहिए, तभी वो उसी जगह पे रहेगा, नहीं तो भाग जाएगा. इसलिए हमको वो x का पता करना है, हमें x निकालना है जहां पे ये इक्विलिब्रियम पे रहे, वही पोजीशन फिक्स रहे. तो कैसे निकालें? हम बस इन दोनों फोर्स को इक्वेट कर देंगे. कैसे? क्योंकि
ये जितना फोर्स क्यू पे लगा रहा होगा उतना ही फोर्स प्लस ई भी इस पे लगा रहा होगा, तभी वो वहां पे रेस्ट में रहेगा। अगर कोई एक ऐसा भी अगर ज्यादा फोर्स लगा दे तो ये रेस्ट पे नहीं रहेगा, मूव करना शुरू कर देगा। यानी इसके कारण इस पे फोर्स और इसके कारण क्यू पे फोर्स दोनों सेम होना चाहिए। इस वजह से हम कहेंगे क्या, फोर ई और एफ ई हमारा दोनों ही बराबर होगा। नाउ इक्वेटिंग टू फोर्सेस दैट इज एफ फोर ई एंड एफ ई वी गेट, देखिए कितना आएगा आपके पास, वन, जैसे एफ फोर ई का वैल्यू कितना था आपके पास, हमने पहले लिखा था 1/4 pi epsilon naught फोर ई इंटू क्यू बाय एक्स स्क्वायर, एंड इन केस ऑफ ई वी हैव 1/4 pi epsilon naught ई क्यू बाय ए माइनस एक्स होल स्क्वायर। नाउ अगर इन दोनों को इक्वेट किया जाए यहां पे वी गेट, बिकॉज ये फैक्टर ये कैंसिल आउट हो चुका होगा आपके पास, सिमिलरली क्यू एंड क्यू कैंसिल हो जाएगा आपके पास, ई ई कैंसिल आउट, तो बचा कितना यहां पे हमारे पास 4/x² / 1/a-x² अब सोचिए यहां पे अगर नीचे एक्स स्क्वायर है और यहां भी स्क्वायर है, हमें तो पहले रूट निकालना पड़ेगा, तो रूट कैसे निकालें, इसका सबसे आसान तरीका होगा जो यहां हमारा फैक्टर दिख रहा है ये 4 का फैक्टर, इसको भी स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं शायद हम लोग, वी नो दैट 2 square is 4 by x square is equal to 1 minus a minus x whole square. Now we can write 2 by x whole square equal to 1 by 1 minus x whole square. Now whole square and whole square both side, taking the square root in both side, we have square root of this one and square root of 1 minus this factor. Because there is a whole square factor and we are doing a square root. Now we get 2 by x equal to 1 by a minus x. On solving this equation by cross multiplying, 2 a minus x equal to x, we are cross multiplying 2 into a minus x into x, we need to solve the value of x. See, so we have 2a minus 2x equal to x. As you have seen, 2 into a minus x, we are opening the bracket to get 2a minus 2x equal to x, 2a equal to x plus 2x, 2a equal to 3x. So the value of x is 2/3a. We have solved the numerical, that is this position of x is the point of equilibrium for charge q. Yani jab ye 2/3a ke distance pe rahega from plus 4a charge, ye point charge equilibrium pe rahega, ye maine nikal chuka. Ab isi question mein ek chota sa addition kar dete hain. Question is same, two fixed point charges plus 4a and e, wahi same question hai, bas ek addition question kya aapas mil raha hai, what will be the magnitude and sine of q, what will be the magnitude and sine of q, हमें q का value निकालना है, ये जो q charge हमारे पास है, इस q का value कितना है, वो हमें निकालना है, तो इसे कैसे निकालेंगे हम लोग, देखते हैं, फिर से वही मान लेते हैं, हमारा जो system है, उसमें एक plus 4e charge, एक प्लस ई चार्ज,
दोनों के बीच का डिस्टेंस हमारा ए, एक छोटा सा पॉइंट चार्ज लगाया गया है क्यू एट अ डिस्टेंस एक्स, और जिस एक्स का वैल्यू हम निकाल चुके हैं 2/3 ए, ठीक, यानी हम एक्स का वैल्यू पता कर चुके हैं। अब हमारा काम है क्यू का वैल्यू निकालना, तो कैसे निकालेंगे, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया था क्या कि ये सिस्टम पूरा इक्विलिब्रियम में आ जाएगा जब एक्स का वैल्यू 2/3 ए रहेगा। तो हमारा काम यहाँ पे क्या है, क्यू का वैल्यू निकालना। कैसे निकालते, देखिए इक्विलिब्रियम कहने का मतलब होता है इक्विलिब्रियम में प्लस 4 ई क्यू और ई तीनों के तीनों रेस्ट में रहेंगे, यानी इनमें कोई मूवमेंट नहीं रहेगा, कोई फोर्स यहाँ काम नहीं करेगा। यहाँ प्लस 4 ई पे नेट फोर्स 0, क्यू पे नेट फोर्स 0, प्लस ई पे नेट फोर्स 0। हम तीनों में से किसी भी एक कंडीशन से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। मान लेते हैं क्या कि प्लस 4 ई पे नेट चार्ज 0 है, इन दैट केस इसमें फोर्स कितना काम कर रहा होगा, एक ये क्यू चार्ज इस पर फोर्स लगा रहा होगा, एंड सेकेंडली प्लस ई कुछ फोर्स यहाँ लगा रहा होगा। कैसे निकालें, अगर क्यू के कारण निकालना पड़े प्लस 4 ई पे, कितना होगा 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट 4 ई इंटू क्यू डिवाइडेड बाय कितना डिस्टेंस कितना है आप पास एक्स स्क्वायर, एक्स का वैल्यू निकाल चुके थे कितना 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट 4 ई क्यू बाय 2/3 ए होल स्क्वायर। अब अगर इस 3 को ऊपर लेके जाए हम लोग कितना हो 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट 4 ई क्यू बाय 2 ए होल स्क्वायर ऊपर में 3 स्क्वायर। सो एफ क्यू इज 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट 4 ई क्यू इंटू 9/4 ए स्क्वायर, ये हमारा प्लस 4 ई पे चार्ज है ड्यू टू क्यू। नाउ वी नीड टू फाइंड द वैल्यू ऑफ फोर्स ड्यू टू दिस प्लस ई चार्ज, तो एफ ई निकालना पड़ता कितना होगा 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट, क्योंकि 4 ई पे निकाल रहे हैं 4 ई इंटू ई डिवाइडेड बाय डिस्टेंस कितना है प्लस ई और 4 ई के बीच में पास ए, सो यू हैव ए स्क्वायर। नाउ हम लोग एफ क्यू निकाल चुके हैं, एफ ई निकाल चुके हैं, लेकिन हमें पता क्या है कि प्लस 4 ई पे नेट फोर्स 0 होगा, सिस्टम इक्विलिब्रियम पे है, यानी एफ क्यू प्लस एफ ई शुड बी इक्वल टू 0 बिकॉज नेट फोर्स 0। दोनों को ऐड करें 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट, सॉरी 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट 4 ई क्यू इंटू 9 डिवाइडेड बाय 4 ए स्क्वायर प्लस 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट 4 ई ई बाय ए स्क्वायर इक्वल टू 0। अब अगर इस चीज को इधर लेके आते हैं, यानी 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट 4 ई क्यू इंटू 9/4 ए स्क्वायर इक्वल टू -1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट 4 ई ई बाय ए स्क्वायर, हम पूरे इस चीज को इधर लेके आए, यानी प्लस और माइनस साइन यहाँ पे आएगा आपस। नाउ हमें निकालना है वैल्यू ऑफ क्यू। अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे फैक्टर्स यहाँ पे कैंसिल आउट हो चुके होंगे, कैसे कैंसिल हो चुका है ए स्क्वायर कैंसिल, 4 ई कैंसिल, यानी बचा कितना है चार्ज हमारे पास 9 क्यू बाय 4
9q by 4 is equal to minus e. ठीक है, नाउ हमें निकालना है q का वैल्यू. सो q का वैल्यू कितना आएगा, शायद आप निकाल सकते हैं. अब q इज इक्वल टू माइनस 4e/9. सो द आंसर इज q इज इक्वल टू माइनस 4e/9.